Munna, please pick up the phone. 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 तो गाइस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट करके बताना आपको ये वीडियो कैसा लगा, कौन सा पार्ट है जो आपको इस वीडियो में अच्छा लगा, या फिर कौन सा पार्ट है जो आपको इस वीडियो में अच्छा नहीं लगा। अगर आपको रिंगटोन पसंद आई है या फिर आप बेहतर कौन सा रिंगटोन बनवाना चाहते हो तो आप हमको कमेंट कर सकते हो। हम आपके लिए रिंगटोन बना के चैनल पर अपलोड कर देंगे, आप वहाँ से इतने जल्दी डाउनलोड भी कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन आता है उसे भी ऑल सेलेक्ट कर लेना, तो उसका फायदा रहता है कि जब हम वीडियो डालते हैं तब आप तक वीडियो पहुँच जाता है। यानी कि अगर मैं सरल आसान बताऊँ तो आपको